हाय गाइस, अभी कल ही मैंने एक चीज़ नोटिस की अपने गाड़ी में। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन में आपके आ जाएगा ये जो येलो नोटिफिकेशन आया है। तो मैंने देखा कि ये चीज़ में दिखा रहा है कि इंजन ऑयल इज़ लो। बट पता नहीं ऐसा क्यों दिखा रहा है, क्योंकि अभी सर्विस में तो टाइम है, क्योंकि मेरी गाड़ी की फर्स्ट सर्विस होने वाली है एंड फर्स्ट सर्विस इज आफ्टर 1 ईयर और 15,000 किलोमीटर्स। तो दोनों ही चीज़ नहीं हुआ है, ना 15,000 किलोमीटर्स हुए हैं ना ही आपका 1 साल हुआ है। तो मैंने सर्विस सेंटर में फ़ोन किया था, तो उन्होंने बोला प्रोबेबली हुआ होगा तो एक टॉपअप करना पड़ेगा, बट इट इज़ बेटर इफ़ यू कम डाउन टू द सर्विस सेंटर एंड सर्विस ही करवा लें। तो मैंने अभी सर्विस बुक करा है एंड आज मैं मॉर्निंग ड्राइव में भी जाने वाला हूँ, कल सुबह एक्चुअली। बट पता नहीं इस हालत में इस गाड़ी को ले जाना सही होगा नहीं होगा, बट फिंगर्स क्रॉस्ड मैं इसको लेके जाने वाला हूँ एंड वो वीडियोस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा।